प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो और प्लीज़ वीडियो एंड तक देखिएगा। हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका होस्ट जवाद आज फिर से हाज़िर हुआ एक नए वीडियो के साथ। और आज का जो वीडियो का आइडिया है वो ब्रीडिंग का है। और इस वीडियो के बारे में जिनको आज हमने अप्रोच किया उनका काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है और काफ़ी टाइम से वो ये काम कर रहे हैं। तो बगैर टाइम वेस्ट किए हम बात करते हैं गुफरान भाई से। अस्सलाम वालेकुम गुफरान भाई। वालेकुम सलाम, क्या हाल चाल है? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें मौका दिया इसको कवर करने के लिए। तो काइंडली आप हमें बताएंगे इसका इंटरेस्ट आपका कैसे डेवलप हुआ और कब से आप ये काम कर रहे हैं? ये तकरीबन मुझे ना ये पोल्ट्री लाइन में एंटर हुए ना तकरीबन 1 साल हो गया है। एक सेट से स्टार्ट किया था, अब माशाल्लाह आपके सामने हैं। और उसके अलावा और भी हमारे पास काफ़ी ये ब्रीड्स हैं। ये सारे हमने बाहर से इंपोर्ट किए हैं। ये सारे जो आपके सामने हैं ये सब इंपोर्टेड हैं। आपको पीछे जितनी भी ब्रीड्स शो हो रही हैं हमारे, इसमें रोस्कॉम की तकरीबन सारी वैराइटीज़ हैं, सारी इंपोर्टेड। उसके अलावा कोशामू हैं। इसमें तकरीबन ऐसी ब्रीड हैं जो पाकिस्तान में सिर्फ हमारे अलावा आपको कहीं पर अवेलेबल नहीं है, ठीक है। और ये फर्स्ट इंपोर्ट है पाकिस्तान में जो सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पे मिलेगी। आप क्या नाम है, आपको इनमें से किसी के भी चिक्स वगैरह भी चाहिए हो तब भी हमारे पास अवेलेबिलिटी है इनकी। आपको सामने ये बफ स्प्राइड है, रोस्कॉम है, इधर कोशामू है। ये कोशामू का पाकिस्तान में वाहिद हम है जिनके पास ये कोशामू का ये पेयर है, ठीक है। 2 पेयर हमारे पास अवेलेबल हैं पाकिस्तान में। इसके अलावा ये कुकू कलर पाकिस्तान में इंपोर्ट नहीं हुआ। नीचे आपको ब्लू रोस्कॉम शो हो रहा होगा, अगर आपका कैमरा नीचे दिखाता है तो यहाँ पे दिखाएं। नीचे बफ स्प्राइड में आपको ब्लैक कलर शो होता है। ये देखें गोल्डन स्प्राइड, ठीक है। गोल्डन स्प्राइड शो हो रहा है आपको। गोल्डन स्प्राइड जो है ना ये जहाँ से इंपोर्ट हुआ है ना, ये शो विनर बर्ड है। ये तकरीबन देखें बाहर से भी जो ब्लड लाइन आती है ना वो पाकिस्तान में ना A+ मानी जाती है। ये देखें, ये बाहर से भी ना क्वालिटी का शो विनर है। आगे वीडियो में ना आपको ये शो होगा। इधर आपको कुछ वैरायटी नज़र आ रही है रोस्कॉम की। इधर आपको बफ स्प्राइड के सारे इंपोर्टेड रिंग बर्ड्स नज़र आ रहे हैं। ये ब्लैक कोशामू ये आपको नज़र आ रहा है रोस्कॉम, वाइट रोस्कॉम में बर्ड्स आप देखें। सारे ये क्वालिटी बर्ड्स हैं और आपको सामने सारे हेल्दी और एक्टिव बर्ड्स हैं। इसके चिक्स हम तकरीबन पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी अवेलेबल है। आपको जिस मर्ज़ी ब्रीड के चिक्स चाहिए तो आपको हमारा कॉन्टैक्ट नंबर शो हो जाएगा, उससे आप हमसे रब्ता कर लीजिएगा। आके आप देखना चाहें बर्ड्स देख लीजिएगा, इनके चिक्स वगैरह सारे। अगर कोई ये काम स्टार्ट करना चाहता है, उसका इंटरेस्ट डेवलप होता है, तो वो कहाँ से स्टार्टअप ले और क्या करें, क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है इस चीज़ के लिए? ये देखिए हमारे पाकिस्तान में रवाज है जिस तरह के देसी मुर्गियों का हर घर में आपको अवेलेबल है और हर कोई बचपन से पालता रहता है। तो अगर आप उसी यानी के तौर तरीके के मुताबिक थोड़ा सा उसको सफाई पसंद बर्ड है, जिस तरह आप देख रहे हैं इनके बर्ड में आपको किसी किस्म का गंद नहीं फील होगा, कोई स्मेल नहीं है इस तरह का। अगर आप थोड़ा सा इस तरह केजी सिस्टम में इनको आप रखें तो आपको माशाल्लाह से बड़ी अच्छी अर्निंग आ सकती है इसमें। ये एक कोई बीमार लोग होते हैं अक्सर घर में, जो क्या नाम है मेहनत नहीं कर सकते, अक्सर होते हैं वो घर से चल फिर नहीं सकते, उनके लिए एक बेहतरीन और अपने घर का निज़ाम चलाने के लिए एक बड़ा ही मुफीद और बड़ा ही यानी कि उनको मुनाफा बख्श कारोबार है ये। अच्छा, अगर कोई छोटा स्टार्टअप लेता है तो वो कितने से ले सकता है, कितने पैसे होने चाहिए कम से कम उसके पास? देखें ये ना इसमें इन्वेस्टमेंट ना जितनी भी हो ना रिक्वायर्ड है। ये आप सिर्फ 1000 से 2000 इन्वेस्टमेंट से भी स्टार्ट कर सकते हैं और अबव जाने पे तो आप लाखों करोड़ों में भी जा सकते हैं। ये हम भी आपके सामने आए, हमने भी कोई बड़े से स्टार्ट नहीं किया। आपके सामने माशाल्लाह जितने बर्ड हैं ये एकदम नहीं आए, इनमें से सिर्फ पेयर से स्टार्ट किया। 1 पेयर से, 1 पेयर की प्रोडक्शन सेल करके जो अर्निंग आई है उसके मतलब फिर 2 ले लिए, 3 ले लिए, 4 ले लिए। आज माशाल्लाह से आपके सामने तकरीबन 1 साल का अरसा है और तकरीबन पाकिस्तान लेवल पर हमारे पास ब्रीड्स अवेलेबल हैं जो सिर्फ आपको हमारे से ही अवेलेबल मिलेंगी। अच्छा गुफरान भाई, अगर मुझे ये ट्रायो पसंद आ रहा है तो मैं इससे स्टार्टअप लेता हूँ तो इसका क्या सारा होगा प्रोसीजर? देखें आपके सामने ये जो ट्रायो है ना ये मोल्टेड रोस्कॉम का ट्रायो है जो रिंग बर्ड में हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। अगर आप ये रखते हैं तो ये आपको ना तकरीबन 20,000 to 25,000 ना पर बर्ड आपको इसकी कॉस्ट पड़ेगी परचेजिंग की। अगर आपके पास हेल्दी और एक्टिव बर्ड लेंगे तो आपके पास आते साथ ही ये लेइंग स्टार्ट कर देगा, जिससे आपका इसका जो पर चिक है ना वो 3000 to 3500 जो है ना ईजीली आपको मार्केट में इसकी सेलिंग है। और आपके पास प्रोडक्शन इतनी नहीं होगी जितनी आपको इसकी ऑलरेडी आपके बुकिंग के साथ आपकी अवेलेबिलिटी है इसकी। सही, मतलब कि ये अगर आपको कोई पूछे कि मैं ये काम स्टार्ट करना चाहूँगा तो आप प्रेफर करते हैं उसे ये काम स्टार्ट करना? हाँ ज़रूर। देखें ये है कि कम मेहनत के साथ अच्छा प्रॉफिट और कम टाइम के साथ जो है ना आप अच्छी सर कर सकते हैं। जो भी इस काम में आना चाहें, स्टार्ट करना चाहें, वो हमसे कांटेक्ट करें ज़रूर। हमारा जो है ना फेसबुक वगैरह पे आपको लाहौर पोल्ट्री जोन के नेम से ना आपको हमारा पेज मिल जाएगा, उस पर आप भी रब्ता कर सकते हैं। उसके अलावा पर्सनल नंबर आपको शो हो जाएंगे हमारे, ठीक है, उसमें भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। गुफरान मुर्तज़ा नेम है, ठीक है। आप जो भी आपको चीज़ चाहिए हो बिला झिझक आप हमसे रब्ता करें, जो क्वेश्चनिंग हो आपकी आप हमसे पूछें। अगर आप इस चैनल
के जो जवाद रज़ा साहब के रेफरेंस से अगर आएंगे बिज़नेस लर्निंग के मतलब, तो आपको स्पेशल डिस्काउंट भी प्रेफर किया जाएगा और आपको कंप्लीट गाइडेंस भी दी जाएगी। अच्छा, लास्ट पे आप एडवाइस कर दें यूथ को किसी बिज़नेस के रिलेटेड। जी जो आपके क्वेश्चन के मुताबिक मेरी ये एडवाइस है कि जो घर में रहती हैं लेडीज़ होगी, घर की लेडीज़, बच्चे वगैरह, न्यू स्टूडेंट्स वगैरह जो है ना, वो इस काम पे प्रेफर दें, ठीक है। इससे आपको ये फ़ायदा कि जॉब्स की टाइमिंग वगैरह, जॉब्स की टाइम शेड्यूल, आपको किसी किस्म की टाइम की पाबंदी नहीं है। बस आपने बर्ड्स की टेक केयर को ध्यान रखना है, इनकी फीड, इनका पानी, इनका जो डाइट प्रोग्राम है और इनकी हेल्थ पे ध्यान देना है। वो आप जितनी भी टाइम में दे दें वो आप पे डिपेंड करता है। चलें ठीक है, थैंक यू सो मच गुफरान साहब आपका। बहुत शुक्रिया आपका जनाब, थैंक यू।